क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? जी हाँ, प्रशांत महासागर, द पैसिफिक ओशन। ये अकेला महासागर धरती की सतह का करीब 30% कवर करता है, यानी चांद से बड़ा। यहीं मौजूद है दुनिया की सबसे गहरी जगह, मरियाना ट्रेंच, जो करीब 11 किलोमीटर गहरी है। माउंट एवरेस्ट भी उसमें डूब जाए। प्रशांत महासागर को रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं, क्योंकि इसके किनारों पर हैं 450 से ज्यादा ज्वालामुखी। मजे की बात यह है, इसका नाम पैसिफिक का मतलब ही है, शांत महासागर। लेकिन इसकी लहरें कई बार सब कुछ तबाह कर देती हैं। ऐसी और दिलचस्प जगहों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।